This is Salma Aftab and today we are going to discuss the numericals. As you can see, I have written the numericals on solid state. So today we are going to start the numerical. Actually, in the previous class, I think we have a discussion on the numericals. But I thought ki shayad maybe bahut sare bachcho ko problem hogi. That's why I am going to start the numerical again. Okay, so that क्योंकि इसमें से जो questions जो आते हैं definitely it अपने के numerical से ही आता है. ठीक है, so let us start. First question is the aluminium crystallizes in a cubic closed packing. Cubic closed packing, it means that is your cubic closed packing is also called as FCC. ठीक है, face center closed packing. Aluminium crystallizes in a cubic closed packing structure and its metallic radius is given 125 picometer. What is the length of the side of the unit cell? It means first of all note down the given points. What are the given? A atomic radius or metallic radius is given, that is the value of R is given 125 picometer. Okay, and we have to determine what is the length of the side of the unit cell. It means we have to determine the edge length. Okay, edge length. So we don't need to calculate the density here, we don't need the Avogadro number, we don't need the molecular mass. Okay, already given. And do you remember what is the formula for the edge length of the cubic closed packing? Yaad hai, face centered mein kya tha? A equals to 4 upon root 2 r. Ye tha. Ya ek aur process humne bataya tha, a equals to 2√2 r. याद है? I told you कि इन दोनों मेथड से कोई भी जो इजी लगे यू कैन जस्ट पिक दैट फॉर्मूला दैट. ठीक है, तो नाउ कम टू द क्वेश्चन. वी हैव टू डिटरमाइन ओनली द एज लेंथ, लेंथ ऑफ द साइड ऑफ द यूनिट सेल. इट मीन्स वी नीड टू कैलकुलेट द एज लेंथ. एज लेंथ, ओके, क्लियरली फॉर्मूला में दिख रहा है. जस्ट राइट डाउन, ए इक्वल्स टू 4√2 मल्टीप्लाइड बाई आर एंड आर इज योर 125 पिकोमीटर एंड द वैल्यू ऑफ √2 इज 1.414. 4 मल्टीप्लाइड बाई 125 पिकोमीटर एंड द ओवरऑल कैलकुलेशन. ये पूरा कैलकुलेट करोगे बेटा, ऑलरेडी मैंने कैलकुलेट कर लिया टू सेव द टाइम. ठीक है, आंसर इज 353.55 पिकोमीटर. ओके, दिस इज द आंसर. द वैल्यू ऑफ एज लेंथ इज दिस वन. Okay, now come to the question number 2. Now next question I have written. Next question is your iron crystallizes in a body centered cubic structure. Calculate the radius of the iron atom if edge length of unit cell is this one, 286 picometer. It means the edge length is given, that is the value of A is 286 picometer. And the question is asking कि if iron जो है, iron को crystallize किया गया किस structure में, किस crystal lattice में? Body center crystal lattice में. ठीक है, so we have to determine the radius. We have to determine the radius. Okay, we have to determine the radius. The formula body center का क्या था? याद है, edge length का formula जो हम लोगों ने calculate किया था, that is the formula for the edge length. A is equals to 4R upon root 3. यही था formula. और हमने निकालना है R.
तो इसको जस्ट अपोजिट कर देंगे, R इज इक्वल्स टू ए रूट थ्री अपॉन फोर, यही हो जाएगा, दिस वन विल बी द फॉर्मूला। और यही फॉर्मूला को हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, ऑलरेडी ए दिया हुआ, बस ए रूट थ्री अपॉन फोर, द वैल्यू ऑफ R इज इक्वल्स टू ए रूट थ्री डिवाइडेड बाय फोर। नाउ पुट द फॉर्मूला एंड यूज दिस, द वैल्यू ऑफ ए 286, R is equals to 286 multiplied by 1.7. So the value of R is 286. That is your A. Root 3, value of A, value of root 3 is 1.73 divided by 4, and the answer will be 123.8 picometer. This is the value of R. Now the next question is: cesium chloride has body centered क्यूबिक अरेंजमेंट एंड इट्स यूनिट सेल एज लेंथ इज 400 पिकोमीटर, कैलकुलेट द इंटर आयनिक डिस्टेंस इन सीजियम क्लोराइड। इंटर आयनिक डिस्टेंस वी हैव टू कैलकुलेट। फर्स्ट ऑफ ऑल नोट डाउन द गिवन पोर्शन, गिवन एज लेंथ इज 400 पिकोमीटर, 400 पिकोमीटर एज लेंथ, ए इज इक्वल्स टू 400 पिकोमीटर। नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द इंटर आयनिक डिस्टेंस। इंटर आयनिक डिस्टेंस कैसे निकालेंगे? इंटर आयनिक डिस्टेंस फॉर द बॉडी सेंटर्ड क्रिस्टल इज रूट थ्री बाई टू ए फॉर द बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक क्रिस्टल, ये नोट कर लो बेटा। और फॉर द FCC फेस सेंटर क्रिस्टल के लिए इंटर आयनिक डिस्टेंस इज इक्वल्स टू रूट थ्री बाई फोर ए, ये याद कर लो। इंटर आयनिक डिस्टेंस रूट थ्री बाई फोर ए फॉर द बॉडी सेंटर क्यूबिक क्रिस्टल रूट थ्री बाई टू ए। सो जस्ट कैलकुलेटेड इंटर आयनिक डिस्टेंस, आयनिक डिस्टेंस इज रूट थ्री बाई टू ए, रूट थ्री बाई टू मल्टीप्लाइड बाई ए, द वैल्यू ऑफ ए इज 400 पिकोमीटर, 1.73 मल्टीप्लाइड बाई 200 एंड देन 3 2 is 6, 7 2 is 14, 2 1 is 2, 1 3, 3 46, 0 0 हो जाएगा तो उसके बाद ये पॉइंट लग जाएगा, तो 346 पिकोमीटर द इंटर आयनिक डिस्टेंस, इंटर आयनिक डिस्टेंस इज 346 पिकोमीटर फॉर द सीजियम क्लोराइड। ओके, नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज NaCl क्रिस्टलाइजेज सोडियम सोडियम क्लोराइड क्रिस्टलाइजेज इन FCC स्ट्रक्चर। ओके, इट्स डेंसिटी इज 2.165 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। सो नोट डाउन द डेंसिटी, डेंसिटी इज 2.165 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। इफ द डेंसिटी बिटवीन द Na प्लस, द डेंसिटी इज गिवन 2.165 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। नेक्स्ट, इफ द डेंसिटी बिटवीन द Na प्लस एंड इट्स नियरेस्ट सेल नियरेस्ट क्लोरीन आयन इज 281 पिकोमीटर, इट मीन्स दिस इज योर एज लेंथ। ओके, नियरेस्ट एक कॉर्नर पे, एक कॉर्नर पे हम लोगों का क्या होगा, एट वन कॉर्नर Na इज प्रेजेंट एंड अनदर कॉर्नर Cl- माइनस इज प्रेजेंट। ठीक है, इन दिस वे, ठीक है, तो इन दोनों के बीच में नियरेस्ट सेल डिफरेंस कितना है, दैट इज योर 281 पिकोमीटर, 281 पिकोमीटर। एंड वी हैव टू डिटरमाइन द एवोगाड्रो नंबर, इट मींस वी हैव टू कैलकुलेट Na। अब जरा समझो बेटा कि NaCl को क्रिस्टलाइज किया गया है FCC में, ठीक है, डेंसिटी उसकी दी हुई है, ठीक है, एज लेंथ भी दिया हुआ है, ठीक, Na वी हैव टू कैलकुलेट, मत
इट मीन्स कि हम वहां पे एवोगैड्रो नंबर 6.023 × 10³ नहीं रखेंगे, ठीक है। डेंसिटी का फॉर्मूला क्या है? डेंसिटी इज इक्वल्स टू जेड इंटू एम डिवाइडेड बाई एनए लेते थे, एनए कैलकुलेट करना है, एनए ओके देन ए क्यूब, ये था फॉर्मूला, जेड इंटू एम बाई एनए इंटू ए क्यूब, ठीक है। बट द ए इज इन पिकोमीटर और डेंसिटी किसमें? ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और ऑलरेडी वी नो दैट कि द एसआई यूनिट ऑफ डेंसिटी इज ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो यहां पे इसको क्या करेंगे हम लोग, कन्वर्ट करेंगे किसमें? वी विल कन्वर्ट इन टू द ग्राम। तो जहां पे भी पिको होगा तो वहां पे क्या कर देंगे, फर्ट से उसको क्या कर देंगे, 10⁻³⁰ से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। नाउ पुट द वैल्यू, एनए को इधर लिख के चले जाते और बाकी सबको यहाँ पे गए। फॉर द एफ फेस सेंटर, द वैल्यू ऑफ जेड इज 4 फॉर द एफ सेंटर, ठीक है। तो डेंसिटी एनए को इधर लेके जाओ, एनए इज इक्वल्स टू जेड इंटू एम डिवाइडेड बाई इंटू ए क्यूब मल्टीप्लाइड बाई 10⁻³⁰। ये हो जाएगा ओवरऑल हम लोग का फॉर्मूला ऐसे बनेगा। उसके बाद में इसमें वैल्यू पुट करके वी विल कंप्लीट इट डाउन। एन ए इज इक्वल्स टू जेड क्या था, 4 मोलर मास ऑफ द सोडियम क्लोराइड। बेटा मोलर मास ऑफ, यहाँ पे तो हम लोग का पूरा कंपाउंड है, सोडियम भी और क्लोरीन भी, तो एन ए प्लस प्लस सी एल माइनस ये बनेगा, ठीक है। डेंसिटी, क्या थी, 2.165, ठीक है। और उसके बाद में हम लोग का ए इज 281 का क्यूब और मल्टीप्लाइड बाय 10⁻³⁰। ये हो गया ना ओवरऑल। सो द नंबर इज, फॉर्मूला ये हो गया, 4 इंटू मोलर मास एनए और प्लस सी एल माइनस का, एंड आफ्टर दैट दिस इज योर डेंसिटी। एंड दिस वन, बेटा यहां पे एक करेक्शन करना है, डू द करेक्शन, दैट इज नॉट योर, दैट वाज नॉट योर एज लेंथ, ठीक है। एज लेंथ, वो एज लेंथ निकालने के लिए फॉर्मूला होगा इसके, क्योंकि बिकॉज हियर इट इज गिवन कि द डिस्टेंस बिटवीन द एन ए प्लस एंड सी एल माइनस, और यही तो इंटर आयनिक डिस्टेंस है बेटा, इंटर आयनिक डिस्टेंस है। सो इन द फेस सेंटर, ए इज इक्वल्स टू 2 इंटू इंटर आयनिक डिस्टेंस, ठीक है। 2 इंटू इंटर आयनिक डिस्टेंस, 2 इंटू इंटर आयनिक डिस्टेंस, सो वेन वी मल्टीप्लाई 2 इंटू 281 वी विल गेट 562, और उसको कैलकुलेटर में कन्वर्ट किया ही है 10⁻³⁰, एंड ओवरऑल दिस विल बी द आंसर, एंड द वैल्यू ऑफ एवोगैड्रो नंबर इज 6.09 × 10³³ पर मोल। दिस इज द आंसर। नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज योर नियोबियम क्रिस्टलाइजेस इन बॉडी सेंटर क्यूबिक क्रिस्टल इफ डेंसिटी, ठीक है। नियोबियम को किसमें क्रिस्टलाइज किया गया, बॉडी सेंटर में। इफ डेंसिटी इज 8.55 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, इट मीन्स द वैल्यू ऑफ रे इज गिवेन, रो इज गिवेन 8.55 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, एंड देन कैलकुलेट द एटॉमिक रेडियस ऑफ, नियोबियम वी हैव टू डिटरमाइन द आर, ओके। एंड फॉर बॉडी सेंटर द फॉर्मूला ऑफ आर इज, √3/4 ए। इट मीन्स आर को कैलकुलेट करने के लिए ये फॉर्मूले की जरूरत पड़ेगी, एंड इस फॉर्मूले को फर्स्ट ऑफ ऑल वी मस्ट डिटरमाइन द वैल्यू ऑफ ए, इट मीन्स वी हैव टू डिटरमाइन द एज लेंथ। तो एज लेंथ को कैसे निकालेंगे, एज लेंथ वी विल डिटरमाइन फ्रॉम द अवर फॉर्मूला ऑफ डेंसिटी, इज इक्वल टू जेड इंटू एम बाई ए क्यूब मल्टीप्लाइड बाई एन ए, ऐसे निकलेगा, ठीक है।
तो इसी फॉर्मूला को अप्लाई करके हम लोग क्या निकाल लेंगे, ए की वैल्यू, ए क्यूब ऊपर गया, ठीक है, जेड मल्टीप्लाइड बाई एम डिवाइडेड बाई रो मल्टीप्लाइड बाई एन ए, ये हो गया एन ए, ये वाला लिखो अदरवाइज एन ए वो सोडियम समझ लेंगे, ठीक है। जेड वैल्यू, जेड बॉडी सेंटर में क्या होगा वैल्यू ऑफ जेड, 2 याद हो जाना चाहिए अब तक बेटा, मोलर मास 93 इट इज गिवेन हियर, दिस इज द एटॉमिक मास ऑफ द नियोबियम, ठीक है, तो 93 मल्टीप्लाइड बाय, ओके नाउ एवोगाड्रो नंबर एंड ए, ए क्यूब तो हो गया, ये क्या बाकी रह गया, डेंसिटी, डेंसिटी इज 8.55, ओके मल्टीप्लाइड बाय एन ए दैट इज योर एवोगाड्रो नंबर, 6.023 into 10 to the power 23 and then multiply with 10 to the power minus 30 picometer को हम लोग convert करेंगे, ठीक है, क्योंकि obviously answer will be in picometer, ठीक है। Now come overall इसको calculation करेंगे 2 और ये सारी, इसको तो फट से ऊपर लेके चले जाएगा, और जब भी calculation करो तो इसको ऊपर लेके जाओ, और ऊपर लेके जाओगे तो क्या हो जाएगा 10 to the power 30, ओवरऑल द कैलकुलेशन विल बी इन 330.56 पिकोमीटर द वैल्यू ऑफ ए, ए की वैल्यू तो हमें मिल गई, ठीक है, वैल्यू ऑफ ए, और आर की वैल्यू कैसे निकालेंगे, आर इज इक्वल्स टू √3/4 ए, यही है फॉर्मूला, √3/4 मल्टीप्लाइड बाय 330.56 और कैलकुलेशन कर लो अप्रोक्स उसमें लेके चले जाओ 1.73 और ये कट कर दो 4, 4 8 32, 4 2 8, 9 10, 4 6 24, 25, 4 4 16 हो गया ये 82.64 और ये आर की वैल्यू हम लोग की आ जाएगी, फिर से इसको कैलकुलेशन करो और कैलकुलेशन करने पे आ जाएगा हम लोग का आंसर 143 picometer, द वैल्यू ऑफ आर इज 143 picometer। सो आई होप स्टूडेंट कि आप लोगों ये कैलकुलेशन रेडियस हाउ टू कैलकुलेट द रेडियस ऑफ द एटम, हाउ जस्ट वी कैलकुलेट द इंटर आयनिक, हाउ वी हैव कैलकुलेटेड द डेंसिटी ऑफ द यूनिट सेल, ठीक है, ये सारी चीजें अब तक आप लोगों को क्लियर हो जानी चाहिए, और हमें लगता भी है कि You just understand what I taught you in this lecture. Okay? So, till then, take care, stay safe and stay home. Goodbye.